अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं डॉक्टर ज़ीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर डेयरी फार्मिंग। तो आज मैं आपको बच्चे से लेके विनर, ग्रोवर और एक हिफर तक का सफ़र बताऊंगा कि आप पहले स्टेज पे कौन सी आपने दूध के टाइम कौन सी जानवर पे मेहनत करनी है, बच्चे पे मेहनत करनी है, ताकि वो आपको जल्दी जाके ग्रोथ दे और उसके बाद आपको ज़्यादा वेट गेन दे, आपके थोड़ी उसकी 11 से 10-12 मंथ की एज में वो प्रेग्नेंट हो जाए। तो ये चीज़ें देखना बहुत ज़रूरी होती हैं, जो कि आपके काफ सेक्शन को एक कामयाब बनाती हैं, बच्चे को कामयाब बनाती हैं, ताकि आप उसको जल्दी वेट गेन करें। वेट गेन मतलब कि बच्चे का वज़न बढ़ाना, क्योंकि हमारा सबसे पहला फोकस जो होता है बच्चे का वज़न बढ़ाना होता है कि बच्चे का वज़न कैसे बढ़ाना है। तो ये काफ स्टार्टर देख रहे हैं, ये दूध वाले बच्चे हैं, इनको हम 2 से 3 टाइम दूध दे रहे हैं हम इन बच्चों को। तो ये बच्चा सामने जो बैठा है ये तकरीबन होगा 40-45 दिन का बच्चा है। इसकी ग्रोथ आप देख लें कैसी है। तो इस 40 दिन के बच्चे को हम दे रहे हैं जो दूध है वो तकरीबन ये एक टाइम का 3-3.5 लीटर दूध पी रहा है, इजीली पी रहा है, और इसको डायरिया भी नहीं लग रहा, कुछ भी नहीं लग रहा। तो इस तरह के बच्चे, और ये देखें काफ स्टार्टर, ये काफ स्टार्टर हर टाइम इन बच्चों के आगे अवेलेबल है ताकि ये अपनी मर्ज़ी से खाएं। इनमें काफ़ी सारी चीज़ें, इसमें सोयाबीन भी है, मकाई भी है, डीसीपी भी है, मिनरल भी है, सोडा भी है, और सोयाबीन, शीरा, तो ये वाली चीज़ें और छोटे इंग्रेडिएंट टोटल इसमें मौजूद हैं। इस तरह से ये बच्चे देख लें, ये अब हमारे विनर होने के करीब है। विनर उसको कहते हैं कि जो बच्चा 2 मंथ का हो जाए और उसका जो वेट होता है वो 80 केजी हो जाए। 80 किलो का बच्चे को हम फिर दूध छुड़वा देते हैं, उसको फिर हम काफ स्टार्टर पे ले जाते हैं। काफ स्टार्टर किस तरह होता है, काफ स्टार्टर कहते किसको हैं? काफ स्टार्टर दरअसल यही होता है, ये काफ स्टार्टर है। कुछ लोग खुद तैयार करते हैं, कुछ लोग कंपनियों से बना बनाया ख़रीदते हैं। तो आप लोग कंपनी से भी बना बनाया ख़रीद सकते हैं, अपना भी तैयार कर सकते हैं, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। अपना तैयार करने का ये फ़ायदा होता है कि हम उससे अपनी मर्ज़ी की चीज़ें डाल सकते हैं, हमें पता होता है कि हमने फ़लाँ चीज़ डाली है। ये इसी तरह दूसरा बच्चा है, इस तरह फिर ये आगे बच्चा है, इनके आगे पानी काफ स्टार्टर हर टाइम अवेलेबल होता है। आगे अपनी मर्ज़ी से खाएँ, अपनी मर्ज़ी से पिएँ, और 3 टाइम इनको दूध पिला रहे हैं, सुबह, दोपहर, शाम। तो ये आपकी कास्ट के, आप 2 टाइम भी बच्चों को दूध पिला सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है 3 टाइम पिलाना है। तो ये बच्चा देख लें, उसके बाद ये बच्चा देख लें। तो 80 किलो के वज़न करके हम इनको वीन कर देते हैं, हम इनको ड्राई कर देते हैं। फिर ये अगले सेक्शन में चले जाते हैं। अगला सेक्शन कैसा होता है, उस सेक्शन में जाके आपने क्या करना होता है, बच्चे को क्या देना होता है, वो मैं अब इसके बाद आपको वो भी दिखाता हूँ कि इसके बाद बच्चा किधर जाता है। ये मोस्टली पिंजरे हमारे पास खाली हैं, क्योंकि अब सीज़न तकरीबन ख़त्म हो गया है। अब अगस्त में, जुलाई में हमारे जानवर काविंग करना स्टार्ट कर देंगे, फिर ये पिंजरे भर जाएंगे। तो उसके बाद भी एक वीडियो दिखाऊंगा। ये देखें, ये बच्चा देखें, इसकी ग्रोथ देखें। ये अभी बच्चा हमारे पास कोई 10 के दिन हुए हैं, सामने आपके है। और ये बच्चा भी देख सकते हैं, उसके बाद ये भी देख सकते हैं। इसी की तरह के बाद फिर हम इसको दूसरे स्टेज पे लेके चलते हैं, उधर जाके हम इनका आपको दिखाते हैं कि इसके बाद बच्चा कैसे किधर जाता है। ये था काफ सेक्शन। काफ सेक्शन के बाद जाता है बच्चा ग्रोवर में, वो विनर में जाता है। विनर दिखाते हैं कैसे। अच्छा, तो ये सेक्शन, ये ग्रुप है जो ये हमारे पास आ गया। विनर्स देख लें, ये 80 किलो के बच्चे उधर से आते हैं, फिर इधर हम इधर शिफ्ट करते हैं 250 केजी। जब तक इनका वज़न 250 केजी नहीं होता तब तक ये बच्चे हम इधर ही रखेंगे। इधर काफ स्टार्टर की मिकदार ज़्यादा होती है, इधर तकरीबन हम एक बच्चे को 4 से 5 केजी वंडा दे रहे हैं एक दिन का, ताकि वो ज़्यादा ग्रोथ करे। और अपनी मर्ज़ी से हम ये चीज़ें डाल रहे हैं, जैसा कि शीरा है, डीसीपी है, सोयाबीन है, मकाई है। उसके बाद यही चीज़ें होती हैं जो बच्चे की ग्रोथ को बढ़ाती हैं और ज़्यादा इनको ब्रीडिंग के लिए तैयार करते हैं। जब इधर से जाते हैं, इनमें फिर हम डिवर्मिंग करते हैं, बच्चों को पेट के कीड़ों की दवाई पिलाना, ये चीज़ें करना। उसके बाद फिर हम इनको और चीज़ें देते हैं,
ओरली भी देते हैं। वैक्सीन टाइम पे होने चाहिए बच्चों की, एवरमेक्टिन टाइम पे होना चाहिए बच्चों का। ये ग्रोथ आप देख रहे हैं, बच्चे अभी हमारे पास 3 मंथ से ऊपर वाला, इनमें कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जो 3 मंथ से ऊपर है। ये सारे बच्चे 2 मंथ 2.5 मंथ के हैं। ये सारे बच्चे 2 मंथ से 2.5 मंथ से। फिर इधर से हम इनका वेट करेंगे, जो बच्चा 250 केजी से ऊपर चले जाता है फिर हम उनको ले आते इधर। ये हमारे पास आगे ग्रोवर्स, और ये इन बच्चों के बाद का सीन ये है। तो इनके बच्चों की, ये बच्चों की ग्रोथ देख लें, उनसे कितनी हैवी ग्रोथ है। जैसे जैसे ऊपर आता जाएगा, जैसे जैसे ये ऊपर आता जाएगा, ये ग्रोथ इसकी बढ़ती जाएगी, बच्चों की शाइनिंग जिस्म की बढ़ती जाएगी। इनमें फिर मज़ीद प्रोटीन्स, मज़ीद वनडे की चेंजिंग कर देते हैं। फिर हम इधर 8 मंथ का, 8 मंथ 7 मंथ तक, हम 8 मंथ तक ग्रोवर को इधर रखते हैं। 8 मंथ के बाद ये वज़न हमारा 300 जानवर, ये 300 वेट प्लस कर जाता है। 340, 320, 310, 330 ऐसे एवरेज वज़न आ जाता है इनका। तो ये करके इनको वेट करके फिर जो वज़न 300 से ऊपर जाता है फिर इनको हम हीफर्स में शिफ्ट कर देते हैं। उधर जाके फिर इनकी फीड खुराक अच्छी करते हैं ताकि ये ब्रीडिंग के काबिल हो सके। इसके बाद हमारा नेक्स्ट ग्रुप है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये आ गया हमारा पास नेक्स्ट ग्रुप, ये आ गई हीफर्स, जो कि अब विनर था पहले, विनर के बाद फिर वो ग्रोवर बनी, ग्रोवर के बाद ये हीफर्स बनी, मतलब बड़ी बच्चियाँ बनी। इन बड़ी बच्चियों को हमने कैसे तैयार करने हैं, कैसे प्रेग्नेंट करने, ये हीफर्स अक्सर इनमें से प्रेग्नेंट भी हैं। ये जैसे बड़ी हीफर्स आपको नज़र आ रही हैं तीनों, ये सारी प्रेग्नेंट है। ये इधर तक, ये सारी प्रेग्नेंट है, ये इधर तक सारी प्रेग्नेंट है। फिर आगे आ रही है, ये इंसेमिनेटेड है, इनको बीज रखा हुआ है, तो ये भी प्रेग्नेंट है इसी तरह से। तो इसको हम हीफर्स बोलते हैं। इनकी फीड फिर अलग होती है, इनके हिसाब से होती है, इनके वेट गेन के हिसाब से होती है, इनकी ग्रोथ के हिसाब से हम फीड डालते हैं कि कौन सी ग्रोथ, कितने BCS है इनका, कितना नहीं है। तो इसके आगे फीड देखें हर टाइम अवेलेबल है, अपनी मर्ज़ी से ये खा रही हैं। और इनकी ग्रोथ भी आप लोगों के सामने ही है कैसी ग्रोथ है, क्योंकि जो जानवर फिर इस स्टेज में आके ज़्यादा मोटा हो जाता है, चर्बी चढ़ा जाता है, वो फिर हमारे पास ब्रीडिंग में तंग करता है, क्योंकि वो इनएक्टिव ओवरियाँ, ये सीन शुरू हो जाता है, जानवर रिपीट होना शुरू कर देता है। तो इसी तरह से हमने इनको ये चीज़ें दी हुई हैं, तो तब तक के लिए यही चीज़ें हमारी इसमें होती हैं। तो हमने इनको इंसेमिनेट किया और सबको हमने सेक्सेड डोज़ रखी हुई है, जो कि बच्ची आएगी, इनकी काविंग होगी, बच्चा देंगी, वो भी आगे बच्ची ही आएगी। तो ये एक ऐसा प्रॉफिटेबल कारोबार है जो आप भी कर सकते हैं। कुछ लोग, अक्सर लोग सिर्फ मैनेजमेंट की वजह से मार खा जाते हैं, कारोबार उनका ठप हो जाता है, वो आगे उम्मीद छोड़ देते हैं। तो आप देख रहे होंगे इधर भी। फिर इसके बाद हमारा वो दूसरा शेड आपको नज़र आ रहा है, शेड माशाल्लाह सारे भरे हुए हैं। तो यही फार्म का फ्यूचर होता है, इन्हीं ने आगे जाके दूध भी देना है, बच्चा भी देना है, एक फार्म का फ्यूचर भी बनना है। तो इन पे एहतियात करें, इनका ख्याल करें, इन पे मेहनत करें, क्योंकि फार्म की एक जो टोटल इन्वेस्ट होती है वो यही होती है, प्रॉफिट यही होता है, इसी ने फार्म को प्रॉफिट देना होता है। आपके सामने माशाल्लाह हमारा हार्ड हीफर्स हमारे पास इस टाइम 85% प्रेग्नेंट हैं। और ये ग्रोवर हैं, ग्रोवर्स भी हम इंशाल्लाह बहुत जल्दी तैयार कर लेंगे। विनर्स भी आप देख लेंगे कैसी हैं ग्रोवर। केज भी आपको दिखाया कि कैसे है। मिलते हैं इंशाल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर डेयरी फार्मिंग देखते रहिए, ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके, और मैं ऐसी ताकि न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए बना सकूं। अल्लाह हाफ़िज़।